टेक्निकल डैनिसविल चैनल देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाना मत भूलिए। आए दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका टेक्निकल डेनिस विली चैनल में और मैं हूं डेनिस विली। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों, जो बीवी से करे प्यार वो प्रेस्टीज से कैसे करे इनकार। एक वक्त एक जमाना पूरा हो गया, मेरे पास है ये सिलबट्टा। इस सिलबट्टा का जमाना भी पूरा हो गया दोस्तों। भाग दौड़ की दुनिया में बहुत तेज वक्त है, हमारे पास समय नहीं है। बहुत सारी चीजें हो सकती है मिक्सर ग्राइंडर के साथ। तो मैं आज आपके सामने लेके आया हूँ दोस्तों प्रेस्टीज का मिक्सर ग्राइंडर। और ये वक्त जो है पूरा हो गया ये सिलबट्टे का दोस्तों, खास तौर पर माताओं के लिए और बहनों के लिए और हमारी पत्नियों के लिए, और सबसे खास तौर पर रेस्टोरेंट में जो आज हमारे जो शेफ भाई है, बहनें हैं जो काम कर रहे हैं, उन्हें मिक्सर ग्राइंडर की सख्त जरूरत पड़ती है। आज मैं लेके आया हूँ आपके सामने प्रेस्टीज का मिक्सर ग्राइंडर। दोस्तों अनबॉक्स करते हैं प्रेस्टीज का मिक्सर ग्राइंडर, आइए देखते हैं। ये दो जार है, कुछ लिक्विड है। दोस्तों ये जो है 1500 ml का जार है और साथ में 1000 ml का जार है, और ये है 300 ml का चट्टी का जार है। तो ये इस तरह से 3 जार है हमारे पास। और प्रोडक्ट का जो गारंटी है प्रोडक्ट का तो 3 साल का है, लेकिन इसका जो गारंटी है वो 5 साल का है। मशीन का मोटर का 5 साल का वारंटी मिलता है, और ये जो प्रोडक्ट है उसका वारंटी है 2 साल का। और इसके साथ में हमें एक 5 इयर्स का जो वारंटी कार्ड है वो भी मिलता है, और कैसे करना है उसका मेनू भी डिटेल पूरा इसके अंदर साथ में दिया गया है बक्से के अंदर। तो 1 2 3 4 और ये 3 ढक्कन, और ये इसके साथ में बुकलेट है, और ये बेस यूनिट है, और साथ में जो है उसको जो स्पून है उसको यूज करने के लिए, मतलब इतनी आइटम इसके अंदर दी गई है। वो कुछ 5500 का टोटल आया है। ठीक है, आइए देखते हैं कैसे काम करता है। तो हमारे पास है ये डिश में जो रेडी किया हुआ है मसाला है, कुछ कोकोनट है, जीरा है, लहसुन है, अदरक है, ओनियन है, तेज पत्ते है, और कुछ ड्राई मसाले हैं साथ में। तो हम उसको पीसने जा रहे हैं। इसको मैं ऐसे जार में डाल के आपको पीस के बताता हूँ। इस नोच को यहाँ पे इस तरह से उसको यहाँ पे ऐसे फिक्स करके डाल लेते हैं। लॉक अगर ढक्कन बंद करके हमें ये प्लग जो है स्विच में डाल के सीधे अभी डेमो दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पे तीन नंबर है, 3 नंबर तक आप जा सकते हैं। और जो बैक है वो जूस ग्राइंड करने के लिए उसको दबाना पड़ता है रिवर्स में। और जो फर्स्ट सेकंड थर्ड 3 स्विचेस है यहाँ पे। ठीक है, और ये देखिए मैं निकाल के आपको दिखाता हूँ कैसे ग्राइंड हुआ है। देखिए अभी थोड़ा बाकी है और करना पड़ेगा। ठीक है, तो मैं वापस अभी ग्राइंड कर लेता हूँ उसको, फाइनल में आपको करके अभी दिखाता हूँ। फर्स्ट सेकंड थर्ड 3 बार मैं उसको सिर्फ 5 मिनट लगता है दोस्तों, और हमारा मसाला तैयार हो गया है।
ये जो हमने ग्राइंड किया है ये मसाला रेडी हो गया है, देखिए। और जो इसके नीचे भी जो एक स्विच दी गई है, जो कभी कभी ज्यादा लोड की वजह से ऑटो ऑफ हो जाती है, तो यहाँ से हमें ऑटो ऑन करके फिर ऑटो जो ज्यादा लोड की वजह से अगर हम इसमें ज्यादा लोड ऐड कर देते हैं तो ये इसके ऊपर ज्यादा प्रेशर हो जाता है, तो ये कभी कभी यहाँ से ऑन करना पड़ता है, उसके बाद वापस मिक्सी चालू हो जाता है। तो इस तरह से, और बहुत ही क्यूट और बढ़िया डिजाइन उन्होंने बनाया है। पहले सुमित का कुछ लंबा सा बॉडी होता था, ये लेटेस्ट मॉडल है अभी का और बहुत ही अच्छी से चल रहा है और हमें इससे सेटिस्फाइड है। पूरा प्लास्टिक का फाइबर का ही बॉडी है और आप देख सकते हैं बहुत खूबसूरत लग रहा है, डिजाइन बहुत ही अच्छा है। वी आर सेटिस्फाइड विद दिस मिक्सी, बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों, आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा आज का, तो नीचे मैंने प्रोडक्ट में लिंक डाल दी है, वहां से जाके आप प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। और कुछ आपका जो कुछ कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट लिख सकते हैं नीचे, और सुझाव लिखिए, आपका कुछ सुझाव है तो। और मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना मत भूलिए, और कीप वॉचिंग माय चैनल। और तब तक दोस्तों फिर मिलेगी दूसरे वीडियो में। टिल दैट कीप वॉचिंग माय वीडियो। सी यू, बाय बाय, टेक वेरी गुड केयर ऑफ योरसेल्फ। सी यू, बाय।